कैंप फायर में बैठे हैं, ये देख सकते हैं यहाँ पे। ब्लॉगिंग का पर्स दे है, अभी वीडियो बना रहा है। डायलॉग मारिए। खाओ ना मीट। घुस डायलॉग मारे। हट, मिडिल में घुसता है। हट इतना मारे। कैंप फायर खाओ में ना। वीडियो स्टार्ट करूंगा। बहुत रात ऊपर से होके रहा है तो वीडियो बनाने का मन में नहीं है, तो कल सुबह आप लोग को मिलते हैं। बाय।